टिच करा के निकले हुए हैं। रात को भाई ने गाड़ी मार दी है, उसकी बम्पर उसका लटकने शुरू हो गया। अभी एक पिंडी गए हैं, क्या कहते हैं, प्रोटीनें लगाने गए हैं, तो पेंट करवा के आ रहे हैं। बस अब उनका इंतज़ार है, ये आएंगे तो 6 गाड़ियाँ हैं। आज छोटा सा वीडियोस बनानी है आप लोग के लिए। आज हम देखें कि रेवेन्यू जलील हो रहे हैं अभी, ठीक है ना, रेवेन्यू जनरेट नहीं हो रहा। भाई आप प्लीज़ एड्स देखो हमारे ऊपर, मतलब देर बाद हम आपसे मिलते हैं क्योंकि गाड़ियाँ आ रही हैं। भाई रयान भी आ रहा है, गाड़ियाँ लेके आ रहे हैं सब। बस फिर हम आपसे मिलते हैं। ओके हाफिज़। नमूना तो आया चलो चलो चलो। क्या कर जो है ना सब है पहले कम आसरे इस पे जलाऊंगा, भागते भागते आके चलाऊंगा, भागते आके इसको चलाऊंगा। मैं 3 लोगों से आदमी होगा तभी प्लीज भाई हम चुके आगे वो थोड़ी सी तो निकलती है, निकल गई है बस। कहाँ निकली है? मैं निकल के आता, मैं निकल के आता, अभी निकल गई है। नहीं मतलब जब लॉन्च दिया था इसकी आगे निकल गई। हाँ तो कह रहा हूँ ना, इंजन नया है थोड़ा, इसका थोड़ा सा ओनली लिटिल बिट उसकी आगे चल, ओनली लिटिल बिट। ठीक हो गया। ओए तू कहाँ खड़ी कर रहा है? जो तो चल पे लंगर। Just gonna take that, or will you fucking fight back?